काम जाहिद आटो होंडा सर्विस बहावलपुर तो दोस्तों की हाल है जी, ठीक हो दोस्तों। अज की जी वीडियो मैं तुहानू दसांगे कि सलेंसर की पटन की आवाज़ आवे तो फिर की करना चाहिए, वो सील किस तरीके ना पाई दी है तो वो बारे तुहानू अज दसांगे। दोस्तों आ देखो जी तुहाडे सामने आवाज़ फटी फटी आ रही है, सलेंसर की सील लावांगे इंशाल्लाह आवाज़ बिल्कुल सलेंसर की ठीक हो जाएगी। तो सलेंसर की सील जी है जी वो सड़ गई है तो हम सलेंसर आवाज़ कर रहा है, यदि वजह तो हम सलेंसर की सील नवी पाने तो आवाज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। हाँ जी दोस्तों आ देखो जी 10 नंबर के नैट आ तो फ्रंट तो लगे आ 10 नंबर की चाबी के नाल आसानी के नाल तुसीं दो नैट खोल लो। खोलने तो बाद ये पिछली साइड पर सेंटर एक्सल का नैट आ, ये नैट खोल लो तो खोलने तो बाद सलेंसर में बाहर कढ़ लो। बाहर कढ़ के एक मूँह के पेचकस के नाल ये सील आसानी नाल निकल जाती है, कढ़ के तो नवी सील फिटिंग कर देगी। तो दोस्तों साड़ी वीडियो के नाल रहना, इंशाल्लाह तुहानू दसांगे कि सलेंसर के अगली साइड तो आवाज़ आवे, फटन की आवाज़ आवे तो उसकी वजह की होंदी है। तो सील फट गई है तो जी वजह तो सील खराब होने की वजह तो सलेंसर की अगे आवाज़ होंदी है तो सील नवी पावांगे तो वो तुहानू उहदे बारे दे नाल दसांगे। तो साड़ी वीडियो पूरी वाच करा करो, देखा करो, तुहानू पता लग जाएगा। हाँ जी दोस्तों देख रहे हो तुसी सेंटर एक्सल खुल रहा तो नैट खोल के तो हम सलेंसर खोलांगे असी तो ये बारे तुहानू फिर अगे मजीद दसांगे सील किस तरीके नाल निकलती है जी। ये देखो दोस्तों तुहाडे सामने सलेंसर को असीं बाहर कट रहे हैं तो निकल रहा सलेंसर। ये देखो सलेंसर बाहर आ गया हुण तो इस तरीके नाल बाहर कढ़ के तो एक मूँह के पेचकस दे नाल इस तरीके दे नाल आराम दे नाल इहदी सील निकल जाएगी। सील इहदी प्रैस हुई पई है, बिल्कुल सड़ गई है तो वो आराम दे नाल इहदी सील पेचकस दे नाल कढ़ लो। आ देखो थोड़े सामने हुण सील कढ़न डे आ, वो निकल आई है सील तो सील तुहानू दिखाने ये सील बिल्कुल प्रैस हुई पई है। ये देखो ये बिल्कुल प्रैस हो गई है, जिहदी वजह तो सलेंसर जो आवाज़ आ रही है तो ये नवी सील आ, ये नवी सील आ, ये हुण फिटिंग करांगे इंशाल्लाह। सलेंसर की आवाज़ जिहड़ी अगे आ रही है बंद हो जाएगी। तो यह देखो थोड़े सामने हुण फिटिंग कर रहे हैं सलेंसर तो ये देखो इस तरीके नाल बड़े आसानी दे नाल ये सील लग जाएगी। तो ये सील लाने तो बाद इनू बिल्कुल आसानी दे नाल वापसी ये बोल्ड ये टाइट करांगे। तो सलेंसर बैठ गया अपनी जगह तो सील अगे बढ़ा दी है। हुण ये बोल्ड टाइट करांगे असी, फ्रंट वाले 10 नंबर के बोल्ड ये टाइट करांगे। 2 बोल्ड होणगे 10 की चाबी के नाल 2 बोल्ड टाइट हो जाएंगे। तो सेंटर एक्सल का 17 नंबर का बोल्ड होएगा वो टाइट करांगे। 17 नंबर की रिंग पाने नाल या चाबी के नाल ये सलेंसर की जी आवाज़ बिल्कुल साउंड बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों तुहानू ये साड़ी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब जरूर करना। और बेल आइकन बटन भी दबा देना, साड़ियाँ नवीं जड़ियाँ वीडियो असी सेंड करांगे इंशाल्लाह तुहाडे कोल भी मिलणगे तुहानू। दोस्तों देखो सेंटर एक्सल इहदा टाइट कर रहे हैं तो फ्रंट वाले बोल्ड इहदे टाइट कर लए तो हुण सेंटर एक्सल टाइट कर रहे हैं। ये दोस्तों देखो सेंटर एक्सल टाइट हो रहा हुण इस तरीके 17 नंबर की चाबी के नाल बिल्कुल आसानी के नाल तुसीं खुद भी कर सकते हो। अगर साड़ी वीडियो तुसीं देखोगे तो इंशाल्लाह तुसीं खुद भी कर लोगे। तो ये देखो टाइट हो रहा फिर तुहानू इहनूं स्टार्ट करके इसकी आवाज़ भी सुनावांगे। तो जिहड़े सलेंसर की फटफट की आवाज़ होंदी सी वो भी खत्म हो गई है। तो ये देखो टाइट हो गए सारे। हुण तो
ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੋ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਲੈਂਸਰ ਦੀ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਆਵਾਜ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਫਟਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਤੇ ਸੀਲ ਨਵੀਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀ। ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਸਬਸਕ੍ਰਾइब करना और बेल आइकन का बटन भी दबाना। दोस्तों अल्लाह हाफिज़।